ये है छिनार पक्षी वेस्टर्न पैरोटिया। जनाब, मादा पक्षी को इम्प्रेस करने के लिए क्या क्या नहीं करते। इसकी दुनिया में मादा बहुत मुश्किल से अपना पार्टनर चुनती है, इसलिए मेल पक्षी पहले अपने इलाके बोले तो बेडरूम की अच्छे से सफाई करता है ताकि खर्चा देखकर मैडम मुंह न मोड़ ले। उसके बाद जोर जोर से फीमेल को आवाज मारता है। जैसे ही कोई फीमेल फंस जाती है तो ये अपनी सिर को झुकाता और मुजरा बोले तो नाचना शुरू कर देते हैं। ऊपर बैठी मैडम मेल की डांस स्किल और सफाई का पूरा स्कैन करती है। अगर सब कुछ परफेक्ट हुआ तभी जनाब को हाँ मिलती है। फालतू रील देखने से अच्छा पेज को फॉलो करो और हर बार कुछ नया जानो।